वालेकुम सलाम। आगा साहब मोहतरम, क्या हुआ, परेशान खड़े? यार सलमान भाई, ये देख रहे हैं आप सामने, ये घर वाले यहाँ पे कचरा फेंक रहे हैं, ये जो आग लगाई हुई है यहाँ पे धुआं बन रहा है, और इसके साथ साथ ये देखो हमारे जो इलाके के लोग यहाँ पे कचरा फेंक रहे हैं, साथ साथ में ये फैक्ट्री है जो आपके सामने बनी हुई है, यहाँ पे जो जितने भी हमारे शहर के दरख्त वगैरह थे काट के ले जाके यहाँ पे जो है ना आग लगाते हैं, फिर उसके बाद यहाँ पे कोयला जलाते हैं, जिससे जो है ना हमारा पूरा माहौल ख़राब होता है, और जो हमारा शहर है वहाँ पे जितना भी माहौल है वो उसके लिए बहुत ख़तरनाक असर है, बच्चों के लिए, बूढ़ों के लिए, इसलिए इस बारे में थोड़ा सा परेशान है। इसके बारे में कुछ सोचा है? नहीं सलमान भाई, अभी तक तो कुछ नहीं सोचा है। इसके बारे में आगा साहब, ये हमने बहुत अच्छा काम किया अपने आने वाले नस्लों के लिए। हाँ सलमान भाई, ये तब्दीली शुरू अपने आप से करते हैं। मोहतरम, ये कितने प्यारे आपने स्लोगन लिखे हुए हैं। जी सलमान भाई, ये बिल्कुल इसी तरह जो इंग्लिश में जो टाइटल हमने लिखा हुआ है जी, ये सब कुछ बयान करता है। फिर यहाँ पे ये जो ट्री हमने बनाई हुई और ये इसको काट रहा है, ये सब कुछ बयान करता है कि दरख्त काटना है, ज़िंदगी को ख़त्म करना है। समझ आ गई? बिल्कुल बिल्कुल जी सलमान भाई, इन चार्टों का बहुत से फ़ायदे होंगे। सबसे पहले हम जब वॉक पे जाएंगे, इससे अवेयरनेस फैलेगा, लोग दरख्त लगाते जाएंगे, हर जगह पे कचरा नहीं फेंकते जाएंगे, दिन ब दिन बदलाव आएगा, और जो है ना ज़माना चेंज होगा, जो तब्दीलियाँ है वो और आगे बढ़ेंगी। देखो सलमान, हमारी मेहनत जो है ना वो रंग लेकर आई है।
बिल्कुल। याद है वो दिन जब हमने एक दरख्त लगाया था, अब लोग कितने दरख्तें लगा रहे हैं। जी हाँ। याद है वो अवेयरनेस वॉक जो किया था, जो चार्ट उठाए थे, जो हम लोगों ने वॉक किया था, अभी देखो लोग दिन ब दिन यहाँ पे दरख्तें लगाते आ रहे हैं। बिल्कुल बिल्कुल। वो मैदानी याद थी, वो कचरे का ढेर और वो जो फैक्ट्रियाँ थी वो कहाँ गई। अभी पूरा एक बगीचा बन चुका है, टोटल का टोटल। ये खूबसूरत सी आब हवा, यहाँ पे बैठना कितना अच्छा सा लग रहा है। बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त लग रहा है आगा साहब। अभी सब कुछ माहौल में तब्दीली आ गई, चेंजेस आ गए। ऑक्सीजन लेने में भी इंसान जो है सुकून महसूस करता है। हमारे बच्चे बूढ़े सारे माशाल्लाह ज़बरदस्त सुकून महसूस करते हैं इससे। बिल्कुल। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम आगा सलाम। साहब। आराम, ठीक ठाक, खैरियत। सलमान भाई आप ठीक आइए हैं? आइए। सलमान भाई याद है आपको वो दिन क्लाइमेट चेंज अवेयरनेस के हवाले से जो हमने वॉक की थी? माशाल्लाह फेसबुक पर आप देखें कितने लाइक्स एंड कमेंट्स आए हुए हैं इस पे। आगा साहब ये देखें, ये हमारी याद है, मेहनत रंग ले बिल्कुल आई याद है, है। ये दिन बिल्कुल याद है। अच्छा, बहुत ज़्यादा कितने शेयर्स भी लोगों आए हैं, ने देखे shares बहुत जी, ज़्यादा जी, व्यूज़ में, ये तो बिल्कुल, लाखों में बिल्कुल। चले गए, पता नहीं कितने खेल लोग। अच्छा ये देखे, बिल्कुल जी जी। ये जिन्होंने भी ये शेयर किया बड़ा अच्छा किए, बहुत ज़बरदस्त किए। इससे भी फ़र्क आएगा, पता है आपको। बहुत ज़्यादा ये तो हमारा awareness में। माशरा यहाँ पे सिर्फ चेंज हुआ, अभी सारा